संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली हे आवागमन मिट जाय हेली जन्म मरण मिट जाय हे संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली संगत करो रे निर्मल साधरी मारी हेली आवागमन मिट जाय जासो जन्म मरण मिट जाय। चंदन उयो हरिये बाग में मारी हेली चंदन उयो हरिये बाग में मारी हेली खुशी भई रे बण राय हेली खुशी रे भई रे बण राय आप सुगंध ओराने देवे मारी हेली आप सुगंध ओराने देवे मारी हेली रही सुगंधी छाय हेली रही रे सुगंधी छाय हे संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली आवागमन मिट जाय हेली जन्म मरण मिट जाय। हरियो बांसड़ो मारी हेली पर्वत उगो हरिये बांसड़ो मारी हेली दूज रही बण राय हेली दूज रही रे बण राय हे आप जड़े हेली आप जड़े ओराने बाड़े हेली कपट गांठ घट माय जा रे कपट गांठ घट माय
करुनी भोला साधरी मारी हेली संगत करुनी भोला साधरी मरियेले आवागमन मिट जाय हेली जन्म मरण मिट जाय धूला गिरे डावा डूंगरा मच गई झाड़ोई झाड़ हेली मच गई झाड़ोई झाड़ और पंखेरू सारा उड़ गया मारी हेली और पंखेरू सारा उड़ गया मारियेले हंस रया बैठा डाल हेली हंस रया रे बैठा डाल संगत करुनी आछा साधरी मारी हेली संगत करुनी आछा साधरी मरियेले आवागमन मिट जाय हेली जन्म मरण कट जाय हरि बोल चंदन हंस मुख सु बोलिया मारी हेली चंदन हंस मुख से बोलिया मरियेले थे क्यों जड़ो रे बन राय हेली थे क्यों जड़ो बन राय मैं तो जड़ा रे बिना पाखेड़ा मारी हेली मैं तो जड़ा बिना पाखेड़ा मारी हेली जड़ा पताड़ा रे माय मारी जड़ा है पताड़ा रे माय बहुत सुंदर बात है सुनना संगत ऐसे आदमी की करना चंदन के जैसे आदमी की संगति करना कि खुद कट जाएगा लेकिन कटने वाली जो काट रही है ना उस कुल्हाड़ी को सुगंध से भर देगा। वो खुद मर मिट जाता है लेकिन उसकी संगति में रहने वाले को वो सुगंध से भर देता है।
उसका जीवन ऐसा होता है। चंदन के पौधे को जब जंगल की वनस्पति देखती है ना तो हंसने लगती है। वो सारी वनस्पति खिलने लगती है कि अब तो महाराज ये चंदन हमें सुगंध से भर देगा, बास से भर देगा, बहुत सुगंध से भरेगा। लेकिन उसी समय उसी जंगल में सारी वनस्पति हंस रही थी। एक बांस का पौधा हो गया, सारी वनस्पति रोने लगी। क्या अब सुगंध से भरेगा कौन? ये बांस के पौधे हो गए हैं ना, तो बांस का पौधा घर्षण होता है और आग लग जाती है। अब तो सारी वनस्पति को जला देगा ये। और हुआ ऐसा ही कि बांस के पौधों में घर्षण हुआ, आग लगी, सारी वनस्पति धूं धूं करके जलने लगी, सारा जंगल जग रहा है। और आप जानते हैं जब आग लग जाती है ना तो जंगल की आग में आला सूखा नहीं देखा जाता है, फिर तो हरा हो कि सूखा हो जलता जाता है। और भगवान जाम्बोजी ने खुद कहा है, आला सूखा मेले नहीं जिंदिस करे मुहाणो। अग्नि है ना, अगर भयंकर लपटों में आ जाए, नृत्य करने लगे ना, तो फिर ये हरा है और ये सूखा ये देखती नहीं है, जलाती जाती है, जलाती जाती है। ऐसा तांडव नृत्य अग्नि का जंगल में होने लगा। और सारा जंगल जब धूं धूं करके जगने लगा तो सारे पंखेरु उड़ गए, कौवे उड़ गए, चिड़िया उड़ गए, कबूतर, सारे पक्षी उड़ गए। लेकिन महाराज एक हंस था, वो हंस उस चंदन के पेड़ पर बैठा है, वो उड़ नहीं रहा है। अब तो महाराज चंदन को दया आई कि मेरा ये मित्र है, कहीं नींद में ना हो, मैं जगा दूं। और जगा करके कहा, हंस राजा उड़िए, जंगल में आग नजदीक आ रही है, आप जल करके खत्म हो जाओ। उस हंस ने कहा, चंदन एक बात बताओ, हम और आप तो मित्र है ना, हमारा और आपका तो प्रेम है, तो आप क्यों जल रहे हो? उस चंदन ने कहा, मैं तो जड़ा बिन पांखड़ा, मारी जड़ा है पताड़ा रे मां। ए हंस राजा, हम इसलिए जल रहे हैं कि हमारी जड़ें पताड़ों में हैं और हम जो है वो उड़ नहीं सकते क्योंकि हमारे पंखे नहीं है। हे हंस राजा, आपके तो पंख है ना, तो क्यों जल रहे हो? ये अग्नि नजदीक आ रही है, उड़ जाओ ना। वो उत्तम पुरुष था हंस। उस हंस ने कहा, नहीं, अगर आज मैं उड़ गया तो फिर हमें हंस कौन कहेगा, टिकाऊ कौन कहेगा, और हमारी आने वाली अनेकों पीढ़ियों पर कलंक लग जाएगा कि हंस तो ऐसे ही होते हैं, जब संकट आता है तो छोड़ करके उड़ जाते हैं। अरे कौवे में और हंस में अंतर भी तो इसलिए है कि कौवे की कोई पेट नहीं और हंस की पेट है। और हम उड़ क्यों नहीं रहे? आज इसलिए नहीं उड़ रहे हैं, वो हंस जो है वो चंदन से कह रहा है, फल खाया ना पत्ता तोड़िया मारी हेली, फल खाया रे पत्ता तोड़िया मारी हेली, रमिया डाढ़ोई डाढ़ हेली, रमिया डाढ़ोई डाढ़। थे तो जड़ो बेड़ा में ही बड़ा मारी हेली, थे तो जड़ो रे बेड़ा में ही बड़ा मारी हेली, जीवनों किती एक
बार जग में जीवनों की एक बार। हे संगत करोनी भोड़ा साधरी मारी हेली, संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली, आवागमन मिट जाय हेली, जन्म मरण मिट जाय। और हंस की वार्तालाप सुना तो महाराज आंखें रोने लग जाती। वो चंदन कह रहा है कि हमने उत्तम संगति करी है, हंस कह रहा है हमने भी उत्तम संगति करी है, क्योंकि पक्षियों का राजा हंस, पौधों का भी चंदन। उत्तम संगति है दोनों, और उत्तम संगति इसलिए, यही तो प्रेम है। ये कह रहा है, चंदन कह रहा है कि उड़ जाओ, और हंस कह रहा है कि महाराज फल खाया पत्ता तोड़िया रमिया डालो डाल, मेरा परिवार तो यहां पड़ा है। और आज अगर मैं आपको संकट आया, आप बढ़ने लगे, आप में दुख आया और मैं छोड़ करके चला जाऊं, हंस का ऐसी रात में जन्म नहीं हुआ है, ऐसा कायर नहीं है। दुनिया में कपटी कायर लोग ऐसे होते हैं जो जब तक आपके पास में संपत्ति होती है, पद होता है, वैभव होता है, युवानी होती है, शान शौकत होती है, तब तक साथ में रहते हैं। लेकिन जब संपत्ति चली जाए, बुढ़ापा आ जाए, दुख आ जाए, तो छोड़ करके चले जाते। हंस ने कहा मैं ऐसा नहीं हूं, मैंने उत्तम संगति करी, और उत्तम संगति का फल तो यह है कि जल जाएंगे लेकिन छोड़ेंगे नहीं। और चंदन का और हंस का इतना प्रेम देखा तो आप जानते हैं वो त्रिलोकी का नाथ, वो तो सब जानता है ना, वो तो गट गट की सुनने वाला है। और जब उन्होंने इतना प्रेम देखा, चंदन हंस प्रेम देखियो मारी हेली, चंदन हंस प्रेम देखियो मारी हेली, जिरमीर बरसो में हेली, जिरमीर बरसो में। हे केवे कबीरो धर्मीदास ने मारी हेली, केवे कबीरो धर्मीदास ने मारी हेली, नित नीत नवला ने हेली, नित नीत नवला ने। हे संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली, संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली, आवागमन मिट जाय हेली, जन्म मरण मिट जाय। हे संगत करोनी निर्मल साधरी मारी हेली, जन्म मरण
ऐसी उत्तम संगति करो।